दहशतगर्दी की हमायत करने की पाकिस्तान की साजिश का इंकशाफ दुनिया भर में दहशत गर्दी के मुख्तलिफ वाकियात के दरमियान राबतों के तौर पर हुआ है और डी डब्ल्यू न्यूज़ के जरिए जारी करदा एक दस्तावेजी फिल्म में उसके पीछे मौरूसी तौर पर पाकिस्तान का ताउन कायम किया गया है रिचर्ड कैम्प जो सी ओ बी आर के सबक सीक्रेट सर्विस कोऑर्डनेटर रह चुके हैं के मुताबिक दुनिया भर में होने वाले मतदद दहशत गर्द हमलों का पाकिस्तान की इंटेलिजेंस सर्विस आई एस आई इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस से बरा रास्त या बला वास्ता ताल्लुक रहा है रिचर्ड ने डी डब्ल्यू की एक दस्तावेजी फिल्म में कहा इसमें कोई शक नहीं है कि आई एस आई मगरबी मुल्कों के खिलाफ दहशतगर्दों को तकवीत देने और उसे बरकरार रखने में मलूस है और किसी न किसी तरह आपको दुनिया भर में ज़्यादातर दहशतगर्दाना हमलों के लिए रबते मिलेंगे जो बराह रास्त या बला वास्तव आई एस आई से जुड़े होते हैं लहजा पाकिस्तान मगरबी मुल्कों के खिलाफ दहशतगर्दी की कार्रवाईों के बड़े सहूलतकार हैं दस्तावेजी फिल्म में कहा गया है कि 2001 में रियात आए मतदा अमरीका में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर महलक दहशत गर्द हमला जिसमें 3000 के करीब अफराद हलाक हो गए थे इस दस्तावेजी फिल्म के मुताबिक पाकिस्तानी निशाद दहशत गर्द डेविड हेडली की शमूलियत से हुआ था दस्तावेजी फिल्म में बताया गया कि मुंबई हमले जो सन दो में हुए थे के पीछे पाकिस्तान में मकीम तंजीम लश्कर तैयबा का हाथ था परवेज मुशर्रफ़ की सदारत में मुल्क की खुफिया एजेंसी ने दहशत गर्द तनजीम लश्कर तैयबा के साथ ताउन को तेज़ किया था मुतहदा अरब इमारात में जिलावतनी की ज़िंदगी गुजारने वाले मुशरफ ने लश्कर तैयबा के बारे में दस्तावेजी फिल्म साजों को बताया आप उन्हें दहशत गर्द कैसे कहते हैं मैं उन्हें मुजाहिदीन कहता हूँ मनी लॉन्ड्रिंग और दहशतगर्दी की माली आनत से निपटने में पाकिस्तान की मुस्तिल नाकामी का बरह रास्त इस तरीके से जुड़ा हुआ है जिसमें पाकिस्तानी फौज अंदरूनी और बैरून मुल्क सियासत और कारोबार का गलबा हासिल करती है